हरिओम मित्रों, आप सभी का गणेश टीचिंग एकेडमी में स्वागत है। मैं गणेश यादव आप सभी के लिए यूजीसी नेट जीआरएफ इकाई 2 के अंतर्गत रीतिकाल भाग 2 लेकर आए हैं, जो आपके हिंदी साहित्य के लिए अति महत्वपूर्ण क्लास है। चलिए अब हम क्लास को आरंभ करते हैं। सेनापति, जन्म 1589 ईस्वी। प्रमुख रचना कवित रत्नाकर, काव्य कल्पद्रुम। सेनापति ने रीतिकाल में प्रकृति का स्वतंत्र रूप से चित्रण किया है। रसनिधि की रचना रतन हजारा। नेवाज कवि। पजनेश। अब हम रीतिमुक्त कवि के बारे में देखेंगे। रीतिमुक्त वर्ग में वे कवि आते हैं जिन्होंने काव्य अंग निरूपण करने वाले ग्रंथों की रचना न करके स्वच्छंद रूप से रचनाएं लिखी है। प्रमुख कवि आलम। आलम की रचना आलम केली, माधवनल, काम कनला, सुदामा चरित्र, श्याम स्नेही, घनानंद। जन्म 1689 और मृत्यु 1739 ईस्वी। घनानंद रीतिमुक्त धारा के सिंगारी कवि हैं। दिल्ली के बादशाह मोहम्मद शाह के मीर मुंशी थे। भाषा के लक्षक एवं व्यंजक बल की सीमा कहाँ तक है, इसकी पूरी परख इन्हीं को थी। आचार्य शुक्ल का कथन। प्रेम की पीर को लेकर उनकी वाणी का प्रादुर्भाव हुआ। प्रेम मार्ग का ऐसा प्रवीण और वीर पथिक तथा जामदानी का दावा रखने वाला ब्रज भाषा का दूसरा कभी नहीं हुआ। आचार्य शुक्ल ने घनानंद को साक्षात रस मूर्ति कहा। अति शुद्ध स्नेह को मार्ग है। घनानंद की प्रमुख रचनाएं। इश्कलता, वियोग वेली, सुजान सागर, घनानंद पदावली, विरह लीला, यमुना यश। बौद्धा कवि की रचना इश्कनामा, विरह वरीसी। ठाकुर का जन्म 1766 और मृत्यु 1833 ईस्वी में। ठाकुर की प्रमुख रचनाएं। ठाकुर ठसक, ठाकुर शतक। ठाकुर बहुत ही सच्ची उमंग के कवि थे। इनमें कृत्रिमता का लेश मात्र नहीं है। ना तो कहीं व्यर्थ का शब्द आडंबर है, न कल्पना की झूठी उड़ान, न अनुभूति के विरुद्ध भावों का उत्कर्ष। द्विवेदी जी, जन्म 1820 और मृत्यु 1869 ईस्वी। राजा मान सिंह। नीति कवि के प्रमुख कवि। वृंद कवि। इन्होंने लोक जीवन को अपना कवि विषय बनाया तथा वृंद सतसाई की रचना की। फीकी पे नेकी लागे, कहिए समय विचारी, सबको मन हर्षित करे जो विवाह में गारी। गिरधर कवि राय। दीनदयाल गिरी, सम्मान कवि, वेताल कवि। वीर कवि के प्रमुख कवि। लाल कवि। छत्र प्रकाश प्रबंध कवि। सुदान कवि की रचना सुजान चरित्र। मित्रों, अब हम आधुनिक काल से संबंधित टॉपिक को देखते हैं। क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिएगा। साथ ही अपने मित्रों को शेयर करना मत भूलिएगा। हरिओम।